वेलकम बैक। आज मैं आपको बताना चाहूँगा एंटॉर्क 125 रेस एडिशन का डिस्क ब्रेक। अगर आपको आवाज़ कर रहा है, कट कट की आवाज़ आ रही है, अगर ब्रेक नहीं लग रही है, तो मैं आपको इसका सलूशन बताता हूँ ईजी सा। हमने सबसे पहले क्या करना है कि 8 नंबर बोल्ट से हमने अपना मीटर वायर की यहाँ से इस बोल्ट को खोलना है, और उसके बाद 12 नंबर टीप आने से 12 नंबर नट्स को यहाँ से हमने खोलना है बोल्ट को। ठीक है, उसके बाद ये साइड में आ जाएगा। इसी तरह से आपने ये उसके बाद सबसे फर्स्ट प्रोसीजर जो रहता है हमारा, ये जो पिस्टन दिख रहा होगा आपको, ये पिस्टन बाहर आया होता है। पहले इसको क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद कपड़े की सहायता से या फिर किसी ऐसी चीज़ से इसको पुश अंदर को करना है, जिससे पिस्टन अंदर चला जाए और वापस डिस्क पैड्स अच्छे से बैठ जाए। इसलिए पहले इसे अंदर करना होता है और इसे हमने क्लीन करना है, जैसे मैंने कर लिया है। आप किसी भी कपड़े के साथ या फिर टिश्यू पेपर इत्यादि और पेट्रोल वगैरह का यूज़ कर सकते हैं इसको क्लीन करने के लिए। तो इसको हमने बिल्कुल क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद ये कुछ इस तरह का आएगा। ठीक है, पहले काला दिखेगा, अब क्लीन आ रहा है, देखिए। तो इसको हमने अच्छे से क्लीन करना है। आप पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, पेट्रोल भी से साफ़ करने के लिए बहुत अच्छे से काम आएगा। तो और दूसरी बार डिस्क पैड को हमने जब देखना है कि ब्रेक नहीं लग रही, तो हमने इसको किसी भी चीज़ से, आप रेग मार से भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं हेक्सा ब्लेड से कर रहा हूँ। इसको हमने इस तरह से कट्स लगाने हैं। ठीक है, कट लगाने की वजह से मतलब ये ब्रेक्स अच्छे से पकड़ने लग जाते हैं। और दूसरे को भी हम क्लीन करेंगे लाइक दिस, ताकि इसमें रैशेस पड़े और ब्रेक अच्छे से पकड़े। पिस्टन भी इसमें वर्क अच्छे से करेगा फिर, और आपकी स्कूटी वहीं पे रुकेगी जहाँ पे आप ब्रेक लगाते हो, क्योंकि ये ब्रेक लगा के प्लेन हुआ होता है। तो इसको हमें इस तरह से रबिंग करनी है, ताकि इसमें रैशेस हो जाए और ब्रेक लगाने में ये हेल्प करे। और इसे हमने वापस इस तरह से बिठाना है और इसके इस तरह से लॉक करना है इसे, और दूसरे वाले को भी हम इस तरह से लॉक करेंगे ये, और इसे हमने वापस अपनी जगह पे पहुंचाना है, एज पे। ये हमारा लग चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं, गैप काफ़ी बढ़ चुका है। गैप होने की वजह से हम इजीली इसमें इंसर्ट कर सकते हैं डिस्क में। पहले हम इसे यहाँ से क्लीन करेंगे, और क्लीन करने के बाद इसे हम जिस तरह से लगा होता है, हमने बिल्कुल सेम उसी तरह से इसे लगाना है। ठीक है, और इसे हम इस तरह से लगाएंगे